कि न्यू मॉडल का भी आया है मोबाइल Y27 और टूट गया है। ठीक है, एक ही मोबाइल ऐसे सीरीज में आए हैं बनाने के लिए। अभी आपको दिखाएंगे तुरंत बना के इसको 10 मिनट के अंदर अंदर। मोबाइल खुल गया है। क्वालिटी देखिए पूरा हाई क्वालिटी का है। अब इसको फिट करेंगे, चेक कर रहे हैं टच कैसा काम कर रहा नहीं कर रहा, चेक कर रहे। देखिए ब्राइटनेस भी हाई क्वालिटी का है। बन गया 10 मिनट के अंदर अंदर मोबाइल बन गया। न्यू मॉडल था, कॉम्बो अवेलेबल था, बन गया।